अगर आपको एसिडिटी की समस्याएं रहती है, बार बार एसिडिटी की समस्या, हाइपर एसिडिटी, छाती में जलन होता है और पेट दर्द होता है और भूख ठीक से नहीं लगता है या फुंसियाँ होता है, अगर आपको एसिडिटी की दिक्कतें हैं तो बहुत सारे प्रयोग करते हैं फिर भी आराम नहीं मिलता है। तो एसिडिटी का जो ज़्यादा एसिडिटी बढ़ जाता है तो हमारा शरीर में जो पित्त है, पित्त दोष बढ़ जाने से ही यह एसिडिटी की दिक्कतें होती है और पेट की बीमारियां सारी स्टार्ट हो जाता है। तो हम वही सारे दवाई खाते हैं, एलोपैथी या आयुर्वेदिक बहुत सारे उपचार करते हैं, लेकिन फिर भी हमको लाभ नहीं मिलता है, क्योंकि अगर हमारा पित्त बढ़ जाता है तो कोई भी दवाई काम नहीं करता है ठीक से। तो उसके लिए बहुत ही ज़बरदस्त, हम अगर पित्त को बाहर निकाल लेते हैं तो हमारा पित्त का प्रशमन हो जाता है और हम स्वस्थ निरोग हो जाते हैं। तो आज हम अपने पित्त को बाहर कैसे निकालेंगे उसी के बारे में बताऊंगा, जो कि कुंजन क्रिया करने से हमारा पित्त बाहर हो जाता है। उसके लिए ज़रूरत होगी आपको थोड़ी सी पानी, गुनगुने पानी है यह, और इसमें थोड़ी सी नमक मिला हुआ है। तो ऐसे आप भी अपने घर में कर सकते हैं। इस गुनगुने पानी को मैं अभी पीने वाला हूँ। इसको पेट भर के पीना है, जितना आप पी सकते हैं उतना पेट भर के पीकर फिर हम उल्टी करेंगे तो हमारा इसके साथ साथ हमारा पित्त निकल आएगा। नमक डालते हैं इसमें तो हमारा पानी टोटली रहता नहीं है। तो देखते हैं कैसे आप कर सकते हैं अपने घर में। अभी मैंने पेट भर के पानी पी लिया हूँ। ऐसे थोड़ी सी पोजीशन में आ जाएंगे और दाएं हाथ की मजी की जो बीच की जो उंगली है दोनों को गले में फंसा देंगे तो हमारा पानी निकल आएगा और अंतिम में पित्त भी निकल आएगा। अभी पित्त निकलेगा। आप अंतिम क्षण में देखे होंगे कि पीला पीला पित्त निकला। तो ऐसे हम अगर पानी पी लेते हैं तो हमारा पित्त निकल आता है। उसके साथ साथ अगर कफ भी जमा हुआ है तो कफ भी निकल आता है, कफ की बीमारियां ठीक होता है। तो विशेष करके जिनका पित्त है वो अंतिम क्षण में 1 कुल्ला या 2 कुल्ला बाहर निकल आता है, जिससे हमारा पित्त ज़्यादा एक्सेस पित्त हो जाने से, पित्त की जो दिक्कतें होती थी वो बाहर निकल आने से हमारा पित्त कंट्रोल हो जाता है, पित्त का प्रशमन हो जाता है, पित्त शांत हो जाता है। इसके बाद हमारा पेट पूरा स्वस्थ निरोग हो जाता है और हमको हाइपर एसिडिटी नहीं होती है और भूख भी बहुत अच्छा लगता है। इसको आप ज़्यादा अगर परेशानी है, ज़्यादा पित्त बढ़ा हुआ है तो लगातार 3 दिन से 7 दिन तक भी कर सकते हैं और 1 सप्ताह में 1 बार भी कर सकते हैं। और जो स्वस्थ व्यक्ति है वो महीने में 1 बार भी कर लेता है तो पित्त उसका शांत रहता है और पेट की बीमारियां नहीं होता है। थोड़ी सी सावधानी है, जिनका ज़्यादा कमजोरी है या कोई दिक्कतें है, कोई परेशानी है, कोई बीमार है तो ऑपरेशन है तो ये प्रयोग ना करें। जो स्वस्थ है, निरोग है, बस हाइपर एसिडिटी कफ की दिक्कतें हैं वो इसका
प्रयोग कर सकते हैं। इसका नाम होता है कुंजन क्रिया, जिसे हम पानी को पीते हैं फिर बाहर निकाल देते हैं, उल्टी करते हैं। तो यह क्रिया करके हम अपनी एसिडिटी की दिक्कतें को पूर्ण रूप से हम ठीक कर सकते हैं। अगर एक दिन में आपका पित्त शांत नहीं होता है तो कृपया करके 2-3 दिन अभ्यास करें और इसके बाद हम अगर कोई भी आयुर्वेद का औषधि का प्रयोग करते हैं तो हमारा पित्त समूल हो जाता है। इसके साथ साथ हम एलोवेरा आंवला जूस का भी प्रयोग कर सकते हैं, या अपने घरेलू उपचार के दृष्टि से हम थोड़ी सी जीरे का पानी, जीरा हम उबाल करके सुबह खाली पेट हम पी सकते हैं। 3 दिन से 5 दिन पीने से हमारा पित्त पूरा कंट्रोल में आ जाता है। तो यह प्रयोग आप भी करें अपने घर में और आप स्वस्थ रहें, निरोग रहें और कोई भी